हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगेगी। तो गाइस, वीडियो को आगे बढ़ने से पहले कहना चाहूंगा कि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना अपने भाई को, और चैनल पे नई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ये सी जानकारी वीडियोस मैं डालता रहता हूँ। तो गाइस, वीडियो को आगे बढ़ते हैं। हेलो गाइस, अगर आप कभी ईयरफोन एक साइड साउंड कर रहे हो दूसरे साइड साउंड नहीं कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, आपका भाई सलूशन लेके आ गया है। आपको दिक्कत नहीं होगा, आराम से आप दोनों साइड का साउंड को एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है ना गाइस। आपको जाना है सेटिंग पर। सेटिंग ओपन कर लेते हैं। फिर आपको सर्च बार में जाना है। आपको सर्च करना है मोनो, MONO। ये मोनो ऑडियो करके आएगा, इस पे टैप करना है। ठीक है ना गाइस, ये नीचे वाला में टैप करते हैं। आप नीचे आ जाना है। ऑडियो बैलेंस करके आएगा। ठीक है ना गाइस, लेफ्ट या राइट होगा, ये जो दिख रहा है लेफ्ट या राइट होगा, आपको सेंटर में कर देना है तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपके ईयरफोन में प्रॉब्लम होगा। ठीक है ना गाइस, और इधर से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आशा है आप लोग वीडियो समझ गए होंगे। तो वीडियो कैसे लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा।